हरियर जंप जेट दुनिया का पहला फुली ऑपरेशनल वीटोल फाइटर एयरक्राफ्ट। सोचो, बिना रनवे के ये सीधा ऊपर उठ सकता है और वापस लैंड भी कर सकता है। इसका जेट एग्जॉस्ट घूमता है जिसे ये वर्टिकल टेक ऑफ करता है। जब बैटलफील्ड पर रनवे नहीं होता तब ये जेट सबसे ज्यादा काम आता है। ब्रिटिश ने इसे डिजाइन किया था और ये कई वॉर्स में गेम चेंजर बन गया। इसकी यूनिक कैपेबिलिटी ने एविएशन की दुनिया को बादल दिया। एक ऐसा जेट जो हेलीकॉप्टर की तरह भी काम कर सकता है। ये टेक का लेवल हाई अलग है। डू लाइक एंड सब्सक्राइब फॉर मोर फैक्ट्स।